हाय गाइस, टुडे आई विल मेक दिस चीनी का पराठा। आई एम श्योर गाइस, बचपन में आप सभी को कभी ना कभी तो मम्मा ने ये पराठा लंच बॉक्स में ज़रूर दिया होगा। तो यार करना कुछ नहीं है, हम जैसे लोई लेते हैं ना रोटी बनाने के लिए, उसको लेके उसमें चीनी स्टफ़ कर देंगे और नॉर्मल जैसे हम पराठा सेकते हैं ना वैसे पराठा सेक लेंगे और ये रेडी हो जाएगा। और आज जब मैंने ये बड़े दिनों बाद खाया ना पराठा, तो कसम से बता रही हूँ मैं आपको, बचपन की यादें ताज़ा हो गई। एंड ऑब्वियसली गाइस, ये हमेशा की तरह टेस्टी बना था। तो बनाओ, खाओ और एंजॉय करो। And yeah, if you like this video, don't forget to like and subscribe.